हेलो मिस्टर प्रशांत। प्रशांत जी, आपके लिए एक प्यार भरी शायरी है। गौर कीजिएगा प्रशांत जी, कि जो कोई सोच भी ना सके वो बात है हम। कि जो कोई सोच भी ना सके वो बात है हम। जो ढल के नई सुबह लाए वो रात है हम। कि जो ढल के नई सुबह लाए वो रात है हम। अक्सर लोग रिश्ते बनाकर छोड़ दिया करते हैं। कि अक्सर लोग रिश्ते बनाकर छोड़ दिया करते हैं। जो जिंदगी भर साथ निभाए वो साथ है हम। कि जो जिंदगी भर साथ निभाए वो साथ हैं हम। लव यू प्रशांत।